पान, तुलसी और अदरक, अभी 3 ही चीज़ें हैं इसमें। इसको इतना अपना बारीक बारीक आप मिक्सी में पीस लो, ठीक है। ये इसमें मैंने अभी गुड़ डाला है, अजवाइन है और हल्दी है और ब्लैक पेपर है और दैट्स इट। तो ये भी मैं इसको रोस्ट करूँगी और फिर उसके हम लोग छोटे छोटे लड्डू बनाएंगे। अगर आपको मीठा ज़्यादा चाहिए तो आप इसमें गुड़ और ऐड कर सकते हैं, बट ये इसको फिर टेस्ट कर लेना पहले कितना मीठा चाहिए। और आपको चाहिए तो इसमें थोड़े से बादाम भी पीस के डाल सकते हैं, बट आई फील कि ऐसा पान और तुलसी की फॉर्म में रहे तो ज़्यादा अच्छा है। इसको एक छोटा सा मुँह में लड्डू डाला और साथ में चाय पी ली गर्म गर्म। आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाया है क्योंकि इसमें बीटर लीव्स है।